आ रही है, आ रही है। गाने चल रहे थे कुछ और। हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। और आज की सुबह हो चुकी है बहुत अच्छे से। हल्की मतलब धूप ठीक है, गर्मी नहीं है अभी। बात का पता नहीं। आज जाना है डॉक्टर के पास। जो कानों के डॉक्टर होते हैं ना, कानों के बारे में, क्योंकि पापा के कान में दिक्कत हो रही है, बाएं कान में सुनाई नहीं दे रहा और हल्का हल्का दर्द हो रहा है, तो उसको चेकअप कराने के लिए जाना। तो निकलते हैं थोड़ी देर में, पहले नहाते धोते हैं, ब्रेकफास्ट करते हैं, उसके बाद चलते हैं। तो भाई रेडी हो चुके हैं और अब निकलते हैं। और तो वहीं पे जाके दिखाता हूँ भी क्या दिक्कत है। तो चलो निकलते हैं। तो तकरीबन 15 मिनट की जर्नी के बाद हम पहुंच चुके हैं जनक क्लिनिक हॉस्पिटल में। और यहाँ सबसे पहले कटवानी होती है एक डॉक्टर स्लिप, जो कि है 400 रुपीज़ की। और इसके बाद हमें करनी पड़ी वेट, और वो भी 1 घंटा। तो दोस्तों अभी मैं हॉस्पिटल से बाहर आ चुका हूँ, क्योंकि डॉक्टर ने कानों का टेस्ट करने के लिए कहा है। तो अभी लैब वाला जो टेस्ट करने वाला वो अभी आया नहीं है। तो जैसे ही वो आएगा तो वहाँ जाके रिकॉर्ड करने की कोशिश करूँगा मैं, अगर मना ना किया तो चलो देखते हैं, वेट करते हैं। अभी फ़िलहाल मैं बाहर ही आया हूँ। और 1 घंटे के लंबे अंतराल के बाद हमारा नंबर आ ही गया। तो दोस्तों अब हम आ चुके हैं लैब के अंदर, और यहाँ पर हो रहा है साउंड चेकअप। तो चलिए आप लोगों को हम दिखाते हैं कि साउंड चेकअप कैसे होता है। अब नहीं है, आ रही है, आ रही है, आ रही है। कम आ रही है, बहुत कम। बस अब नहीं है। आगे आ रही है, कम, कम बिल्कुल डाउन। बस है तो मुरली से जाना। आ रही है, आ रही है, आ रही है,
तो सब्जी मंडी में खड़े हैं, अभी फ्रूट वगैरह ले रहे हैं, सब्जी ले रहे हैं। PNB बैंक, ये है हनुमान मंदिर और ये है ITI यमुनानगर की। तो दोस्तों चेकअप करा के आ चुके हैं हॉस्पिटल से। जो कानों का चेकअप होना था वो हो गया और रिपोर्ट मैं दिखाऊंगा अभी आपको। कुछ समझ ही नहीं आ रहा, अजीब से ग्राफ बना हुआ है, समझ नहीं आ रहा। तो डॉक्टर ने कहा है मशीन लगेगी, जो लेफ्ट वाला कान उसमें मशीन लगेगी। वो प्राइस भी बताया है, जो वायर वाली है उसका अलग है, जो वायरलेस होती है सिर्फ यहाँ तक लगने वाली वो महंगी है। तो देखते हैं, पहले तो अभी दवाई दी है और दवाई से देखते हैं आराम लगता है, उसके बाद ही मशीन चूज़ करेंगे। तो दोस्तों ये वो टेस्ट की रिपोर्ट है, राइट ईयर की और ये लेफ्ट ईयर की, पर समझ कुछ नहीं आ रहा। तो पापा को पूछते हैं जाके भी क्या हुआ था, कैसे कैसे कानों में जो हेडफोन लगाया था क्या था। बता दो ना, पूछ रही भी बताओ। अच्छा वो बताओ, कानों में लगाए थे इसमें क्या चल रहे थे, गाने चल रहे थे कुछ और? गाने थे? आहो गाने क्या था? बीप ट्यून थे उनके। अच्छा कानों काफी देर लगा के रखी। बिस्कुट लगी। हाँ चेक कर रहे थे। अच्छा बहुत टाइम लग गया मतलब। बस उसी में लग गया टाइम। तो 9 बजे गए थे। खैरी प्याज, प्याज खैरी। प्याज दे मन्ना कटूं खा ले। खा ले। ये क्या है? क्या कर रही है पीहू? चुन्नी लिया चुन्नी। चुन्नी? चुन्नी कहाँ है चुन्नी? ये ये चुन्नी थोड़ी है, तो टी शर्ट है। कहाँ गया कुत्ता? डॉगी कहाँ गया? डॉगी टिक्का ला के लाएंगे। हाँ टिक्का ला, चलो बनेगा। अभी कब लाई थे ना? अभी का अभी का ये क्या भाई? ये क्या देखे? आजा हाँ मेरे पास आ। क्या खाया? नमक मिर्च भरे हाथ लगाइए। क्या लाओगे? नमक मिर्च। आलू खाओगी ना? हेलो हेलो। हाँ देख, हाँ देख देख सारी जगह तेरी फोटो उतर रही है। कहाँ जा रही? आ देख तो उसको बाय नहीं वहाँ नहीं जाना ना, उड़ी आ जाओ पूरा आ जाओ ऐसे करो बाय बाय। इधर पूरा मुंह रख कर मोबाइल की तरफ मोबाइल दोनों ले ले देखा नहीं। आ जाओ पूरा आ जाओ देख पूरा आ जाओ। किधर जाना है? यहाँ बैठना। ना वहाँ जाना है। वहाँ जाना है, वहाँ जाना है। वो देखो
वो देख उसमें क्या कह रहे हैं। तेरी फोटो कर रहे हैं सही बाय बाय। फिर मिलेंगे क्या तो फिर अरुण का लगनी भागने की हाँ हाँ 12 जाने की लग रही हो देख। बहुत होता है। तो भाई आज का दिन हो चुका है पूरा, अंधेरा होने वाला है। वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं, एडिटिंग करते हैं, डिनर वगैरह करते हैं। तो मिलते हैं कल सुबह नेक्स्ट वीडियो में। और मॉक ड्रिल जो है वो आज होनी है, देखते हैं। वैसे तो लाइट जा रही है, दिन में भी गई है, रात को भी जाएगी, तो चलो तो बाद में ही पता चलेगा रात को। तो मिलते हैं कल सुबह नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं कल सुबह। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।